आगे चले जाओ बेशक। और वो टीवी की रोशनी ना वहाँ से थोड़े से चावल लेके आ इसके में और डाल दो उसमें। वर्जीनिया में इतनी स्नो हुई है कि लोग स्की लेके सड़कों पे निकले हुए थे। क्या निकले थे? वर्जीनिया में क्या लेके? स्कीइंग जो करते हैं ना माउंटेन पे हाँ से। वर्जीनिया में इतनी सर्दी हुई है कि लोग लेके निकले हुए थे सड़कों पे। 18 इंच 1.5 फुट। यार वो आज जॉब पे अंकल आज ना सब अपना अपना गिफ्ट लेके गए थे और साथ खाने लेके गए थे कि जो ना सेलिब्रेट करना था क्रिसमस। तो मैंने ऑर्डर कर दिए 2 चीजें साथ में एनवेलप में 10 डाल दी। हाँ मेरा कुछ लेके नहीं गया था मैं। हाँ कंजूस यार मेरे पास कैश है ही नहीं। हाँ तो मेरा वो आया डायरेक्टर ने भी गिफ्ट लाया होगा कोई। तो उसमें सीन ये था